ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਕਾਸ਼ਮ ਬਾਟ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕਿਬਲਾ ਦਰੁਸਤ ਕਰਨ ਤੇ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਲੰਗ ਨੂੰ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਪਾਏਗਾ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਡਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਝੁਕਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇੱਟ ਦਾ ਜਵਾਬ ਪੱਥਰ ਨਾਲ ਦਿਆਂਗਾ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਜਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਛੁਪ ਕਰ ਜਾਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਅਰਹਮਾਨ ਅਰਹੀਮ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਅਰਹਮਾਨ ਅਰਹੀਮ ਮੈਂ ਅੱਜ ਮੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਦਰ ਪੋਲਟਰੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਗੁਜਰਾਤ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹਾਂ ਪੋਲਟਰੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ 19 ਮਰਲੇ ਤਕਰੀਬਨ 45 ਫੁੱਟ ਖਾਰੀਆਂ ਰੋਡ ਦਾ ਜਿਹਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਂ 3-4 ਮਾਹ ਤੋਂ ਖਰੀਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਜਨਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਨਜਾਇਜ਼ ਜਿਹਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋਈ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕਾਗਜ਼ਾਤ ਲੈ ਆਵਾਂਗਾ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਉਣਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਜਗ੍ਹਾ ਮੇਰੀ ਹੈ ਪੇਪਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਹੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮੰਡੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ 6 ਵਜੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਗੂ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ 'ਤੇ 8 ਵਜੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਕਬਜ਼ੇ ਦੀ ਕਿ ਮੀਰ ਦਨਾਨ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਆ ਕੇ ਉਹਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਢਾਈਆਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਰਾਸਰ ਝੂਠ ਹੈ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਕ 'ਤੇ ਹਲਫ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਜਿਸ ਫੋਰਮ 'ਤੇ ਆਖਣ ਥਾਣੇ ਆਖਣ ਐੱਸ ਐੱਚ ਓ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਖਣ ਡੀ ਐੱਸ ਪੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਡੀ ਪੀ ਓ ਸਾਹਿਬ ਕਿਧਰੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਕ 'ਤੇ ਹਲਫ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਕੋਈ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੈਂ ਕਬਜ਼ਾ ਮਾਫੀਆਂ ਵਾਂ ਨਾ ਮੇਰਾ ਇਸ ਕਬਜ਼ੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਲਕ ਹੈ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਵਾਂ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਉੱਥੇ ਗਈ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਦੀਵਾਰਾਂ ਗਿਰਾਈਆਂ ਹੋਣ ਮੈਂ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਦਿਆਂਗਾ ਉਲਟਾ ਪਰਚਾ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਆਇਆ ਉਹਦੀ ਵੀ ਪੈਰਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਉਹ ਮੈਂ 8 ਵਜੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਸੁਬਹ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮਾਨਤਾਂ ਸ਼ਮਾਨਤਾਂ ਕਰਾਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਜਨਾਬ ਆਪਣਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਬਜ਼ਾ ਮਾਫੀਆ ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕਬਜ਼ਾ ਮਾਫੀਆ ਵਾਂ ਹੁਣ ਕਬਜ਼ਾ ਮਾਫੀਆ ਤਾਂ ਸਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਾਂ ਦੇਖੋ ਜੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪਰਚਾ ਹੈ ਕਬਜ਼ੇ ਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਾਮਲਾ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰੇ ਥਾਣੇ ਮੇਰੇ ਰਿਕਾਰਡ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਜਿਹੜੇ ਕਬਜ਼ਾ ਮਾਫੀਆ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅੱਜ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਗਵਾਹ ਬਣਾਏ ਗਏ ਨੇ ਇਸ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਦੀ 3-4 ਵਜੇ ਵੇਖਿਆ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਪਰਸੋਂ ਜਿਹੜੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ 3-4 ਵਜੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ 'ਤੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਆ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਕੰਨਾਂ ਤਰੋੜੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ 2 ਗਵਾਹ ਨੇ ਉਹ 2 ਗਵਾਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨੀਲਮ ਸ਼ਰਾਦੀ ਬੀਬੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕਾਸ਼ਵ ਭੱਟ ਨੇ ਸਾਖਵ ਭੱਟ ਨੇ ਰੈਂਬੋ ਭੱਟ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਦੀ ਕਾਪੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਈ ਹੈ ਮੀਡੀਆ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਵੇ ਥਾਣੇ ਵੀ ਚੈੱਕ ਤਸਦੀਕ ਕਰ ਲਿੱਤੀ ਜਾਏ ਸਾਖਵ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ ਆਪਣਾ ਕਾਸ਼ਵ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ 30 ਕਸਨਾਮ ਨੂੰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਉਸ ਬੀਬੀ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਝੂਠੀ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਝੂਠੀ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਕਟਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਸਰੋ ਸਰੂਪ ਵਹਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜਮਾਤ ਦਾ ਕਾਫ ਲੀਗ ਦਾ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਇਬ ਸਦਰ ਬਣੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਬਣੇ ਨੇ ਇੱਕ ਨਾਇਬ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਬੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਬਈ ਆਪਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਅਸਰ ਸੂਬ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਝੂਠੀ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਕਰਾਈ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਫੋਰਮ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਲਫ ਲਿਆ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਿਆਂ ਲਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ 2 ਮੇਰੇ ਆ ਗਵਾਹ ਬਣੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ 'ਚ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਪਰਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਕੈਸਰ ਅਤੇ ਯਾਸਰ ਕੈਸਰ ਅਸਗਰ ਵਲਦ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਗਰ ਅਤੇ ਯਾਸਰ ਵਲਦ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ੋਕਰ ਇਹ 2 ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਬੀਬੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਨੀਲਮ ਸ਼ਰਾਦੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾਲ ਕਾਸ਼ਵ ਭੱਟ ਸਾਖਵ ਭੱਟ ਰਾਮ
अच्छा उन्हां दी जिहड़ी जगह है उहदे जिहड़ा इहनां कब्ज़ा कीता उहनां दी एफ आई आर दे इह नामीनेट मुलज़म ने नामीनेट मुलज़म ने मेरी एफ आई आर दे विच इह नामीनेट मेरे गवाह ने शाही बने ने आकनवा साहब वाली जगह दे विच आकनवा साहब की जगह है उहनूं जनाब कब्ज़ा ग्रुप काशिफ भाट साहब पे करदे ने डिफेंड उहदी जगह उत्ते कब्ज़ा ए पे करदे ने एफ आई आर उहदे उप्पर लवांदे ने हालांकि मेन चीज़ है कि जी मेरे एफ आई आर हुई वो हक नवाज की तरफ हुई हक नवाज एफ आई आर लिखा कि जगह मेरी नहीं मेरे भाई की है जोड़ा इतें ही मौजूद है कोई दुनिया तो या कि सज्जे खब्बे नहीं शहर तू है या कि मुल्क तो बहर नहीं वो इतें ही रहा है वह ना रजवान है रजवान असलम ना है उन्होंने वो भाई जी भी इतें ही रहते हैं उन्होंने अगर जगह है तो अपनी एफ आई आर आके आप दे मेरे से वो झूठ सच को निखड़े उन्होंने जनाब एफ आई आर इन्होंने आखन से दी इन्हें मेरे से एफ आई आर कराई है मैनू इन्हें अंडर प्रैशर करने की कोशिश की है कि असी मतलब नहीं साडा काफ़ी सारा असर सू है जिद वजह असी किसी भी बंदे शहर से दबा देंगे तो कभी अगे नहीं सी इन्हों का सुनिया यह जिस दिन का वेखने पे कि भाई यह कौफ लीग के नायब सदर बन गए ने ज्वाइंट सैकटरी बन गए ने काशिफ साहब नायब सदर ने अपना सा प्रोजेक्टा के कौफ लीग के एक कैसर साहब ने जनाब वो बन गए ने अपना जनरल सैकटरी या कि जॉइंट सैकटरी वो बन गए उन्होंने जनाब कब्जा खारिया रोड से करने शुरू कर सकते लोगों के प्लाट तो मैं जनाब इस ऐसा नहीं होगा मैं ना तो कोई मतलब कमजोर इंसान हाँ ना मैं कोई बी ऐसा बंदा वा कि जिन्होंने तुम दबा लो तो दब जाए मैं कारोबारी बंदा वा मेरी कारोबारी एक शख्सियत है मैं अरसा 11-12 साल तो अपने पोल्ट्री के काम वबस्ता वा मैं अपनी पोल्ट्री एसोसीएशन पूरे डिस्ट्रिक्ट का सदर हाँ भाई मेरी जगह पर तुम कब्जा कर जो तो मैं शुभ कार्या एज नहीं हो सकता ना मैं एज हो देना मैं इतला पाया ने धमकिया दी कि अं घर सुनाएंगे असं अं घर सुनाएंगे असं अं घर सुनाएंगे मैं सारे प्लसा दसना चाहना वा कि मैं डरन वाला नहीं झुकन वाला नहीं मैं इट का जवाब पत्थर ना देंगा कारोबारी जरूर हाँ शरीफ आदमी जरूर हाँ लेकिन अगर मेरी पगड़ी उछाली जाए मेरी रैपूटेशन से मेरी इज्जत से फर्क आए तो मैं वह जवाब जरूर देंगा तो जिस तरह का तुम मेरे वर्तन पाओगे मैं उस तरह का वर्तन पाँगा मैं चुप नहीं रहा तो दूसरी गल रही अपना इस चीज़ की कि मेरे तो जो इन्होंने एफ आई आर कराई है वह एफ आई आर इंशाल्लाह ताला मैं हर फोरम के उत्ते लैके जानी है मैं डी पी ओ साहब के आर पी ओ साहब के भी पेश होना है मैं मैं विशाल वजीर आला तक जाना पाया मैं उत्थे तक जाना है मेरे उत्ते राइट परचा की गलत होया जिदा मैं पुराने पाक के हल्फ देने तैयार हाँ तो होया सियासी असरो सू उन्होंने होया समझ लो कि भाई इन्हों के भाई सियासी प्रैशर वाले उन्हें मेरे तो परचा नहीं सी होना तो मैं वो परचे दूनिया जमानतं करा रही ने इंशाल्लाह ताला मैं परसों मेरी इंक्वायरी थाने मैं इंक्वायरी पेश होवगा मैं जाके अपने कागज़ सारे पेश करा जिद मेरे को उस जगह का 779 मरले का फर्द है यह मेरे को मुख्तार खास है जोड़ा मैं पिछली पार्टी को खरीदया उस तो बाद अपना मेरे को अपना इकरारनामा जिसे उत्ते मैं जगह खरीदी है ठीक है सारिया चीज़ा सारे दस्तावेजात मेरे को मौजूद ने ते मैं जाके अपने आप में डिफेंड भी कराँगा जिन्हें मेरे नीति है ज्यादा जिन्हें मेरी जगह पर किया कब्जा मैं उन्होंने कब्जे का परचा भी इंशाल्लाह ताला कराँगा मैं खाली नहीं जान देना किसी बंदे इंज नहीं हो सकता कि तुम ज्यादा करो तो मैं बर्दाश्त कर रहा वो दौर नहीं रहा वो वक्त नहीं रहा पुराने वक्त खत्म हो गए हैं हूँ हर बंदा बादशाहूर है हर बंदा हर चीज़ को समझदा कोई किसी के प्रैशर नहीं हों चाहे वह गरीब है चाहे वह माड़ा है चाहे वह कारोबारी है हाँ भाई इन्हों इस गल का होगा कि मैं कारोबारी हाँ शरीफ आदमी हाँ डर जाऊँगा घर बह जाऊँगा जगह मेरी टुर जाएगी इंज नहीं हो सकता उत्थे जगह मौके के उत्ते 17 या 17.5 मरले जगह जिस 19 मरले जगह मेरी है मेरी अपनी 2 मरले जगह घटती है जी उ मेरी जगह उत्थे काबज़ हो जाए मैं नहीं इन्होंने काबज़ हो जाना मैं बकायदा स्टे भी ले आया वो भी मेरे को काफ़ी मौजूद है मैं सवेरे अपने दसना इन्होंने अपना थाने पीसी साहब को अपने एस एस ओ साहब को या मेरे को सिविल कोर्ट का बकायदा स्टे मौजूद है कि मेरी जगह के उत्ते कोई बंदा गैर कानूनी तमीरात करने या मेरी जगह पर कब्जा करने की कोशिश ना करे मैं ऑलरेडी स्टे ले आया स्टे भी मैं उसे पेश करना है
कारोबारी जरूर हाँ, शरीफ आदमी जरूर हाँ, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि मैनू तू बंदा मेरी जगह खा जाए तो मैं बोलना ना, ऐसा नहीं हो सकता। तो दूसरी गल मैं भी दसना चाहता वा मीडिया की तवसत न कि जगह भी मेरी है, मालिक भी मैं वा, खरीदार भी मैं वा, उसकी एफ आई आर भी मेरे तो झूठी दी गई है। देखो किड्डा मतलब समझ लो अंधेर नगरी फैल गई है कि जगह भी मेरी है, मालिक भी मैं वा, ओदा ओदी एफ आई आर भी मेरे ते हो रही है कोई बंदा भाई कोई बंदा। दूसरी गल एक होर मैं दसना चाहना विचार कर जिंदा कि मेरे दरखास्त दिती गई है दिहाड़ी 12 बजे या 1 बजे दरखास्त हुई है तो मेरे ते 8 बजे परचा भी हो गया, मैनू ना सुनिया गया ना मेरी गल सुनी गई है ना एस एच ओ साहब ने सुनी। दूसरा मैं हॉस्पिटल के मैं कल दिल का मसला बन गया, मैं दिल का मरीज भी सर, मैं अपना हॉस्पिटल जाने तो बाद मैं बकायदा अपन सैंड कीतिया ने रिपोर्टा सैंड कीतिया ने कि मैं यार रिपोर्टा मैं कहते हैं मैं रिपोर्टा भी सैंड कीतिया ने बकायदा अपन पिछले सैंड की कि मैं वजीराबाद घड़ियाल जी हॉस्पिटल एडमिट हाँ तो मैं जू जू ही वापस आऊँगा इंशाल्लाह ताला मेरी तुहाडे नाल मुलाकात हो जाएगी। मैं कल का टाइम देता जाए 6 बजे का यह मैं बकायदा अपना दसना चाहता मीडिया को यह मेरी कल वजीराबाद की बकायदा रिपोर्ट है। मैं उत्थे सर मेरी पिछले जगह के उत्ते भाई कब्जा ग्रुप ने कब्जा कर लिया तो दूसरा काशिफ बट साहब जोड़े ने वो अपना किबला दुरुस्त कर बैक पर रह के जगह भी नहीं इन्हों की है तो बंद मतलब मीडिया के उत्ते मेरे तक खबर भी चलवाते हैं कि मेरी जगह उत्ते नजायज़ कब्जा मीर दनान ने करने की कोशिश की है तो उन्होंने मैं नाकाम बना दिता ना। मीर दनान ने तुहाड़ी जगह पर कब्जा करने की वट्सअप कोशिश की है, तुसा मेरी जगह पर कब्जा कर किया, तुसा मेरी जगह उतों हेठ करने की कोशिश की है जी कि मैं नहीं हो दियागा। 19 मरले मेरी जगह मेरे को रजिस्ट्रियां मौजूद ने, मैं हर फोरम के उत्ते चैलेंज करना कि मेरी जगह है, इस तरह नहीं होगा कि तुम मेरी जगह वाले जो तो मैं खामोश हो गया। झूठिया एफ आई आर साढ़े तो तुसा करवाइया ने, मेरे दोस्तों ने करवाइया ने, मेरे नाल मेरा भाई और करवाइए तो अपने उत्ते आई थोड़े बिल्कुल राइट एफ आई आर हुई है। 16 आने उस बीबी ने तुसा ज्यादती की है तो दुनिया बसा मौका फाते अमल है। हर बंदा इस चीज़ को समझे कि दुनिया मौका फाते अमल है, दुनिया के उत्ते जो इंसान ने करना है वह इंसान के अगे आना तो वो अज कल ही तुसा मेरे तो झूठी एफ आई आर दी अब अलहमदुल्ला थोड़े उत्ते सच्ची एफ आई आर हो गई जिदा यह सबूत रिटन मेरे को मौजूद है। दूसरा मैं अपना साथी भाइयों भी आना चाहता वा कि मेरे जिन्हें साथी भाई ने साढ़े पर काबिले तराम ने वो अपना कोई भी खबर लाते हैं कोई भी गल करते हैं वो कोशिश कर के पहले की तस्दीक कर लें क्या उत्थे मामला की है, क्या उत्थे गलत खबर तो नहीं लग रही। जिसे गलत खबर तुम लाओगे उस तरह सहाफत के उत्तों साहब भी बड़ा पेशा है, अच्छा पेशा है, बड़ा यदा समझ एक चौथा सतून है साढ़े मुल्क मीडिया तो बगैर कोई चीज़ भी मुमकिन नहीं। तो मीडिया वाले भी चाहिए कम अज़ कम खबर चैक करके लाण, खबर बेबुनियाद ना लाण, किसी की पगड़ी ना उछालन, किसी की इज्जत को मजबूर ना कर क्योंकि इज्जत बहुत ज़्यादा प्यारी है। इज्जत वाले इंसान सारा कुछ करता है, जिन्हें इज्जत किसी की लाण की कोशिश करिए इंसान कोई चीज़ नहीं वेखता, ना अपनी दौलत वेखता, ना अपनी जायदाद वेखता, तो ना अपनी औलाद को वेखता, इंसान फिर सारा कुछ कर लेंदा। दुनिया उत्ते इज्जत की कमाई है, इज्जत कमाई कमाने हैं पे अगर मेरे लंघ न या मेरी इज्जत को बंदा हाथ पाएगा वह मैं जरूर उन्होंने जवाब देंगे। मेहरबानी, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।